नमस्कार, स्पिरिचुअल खजाना चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे लिंग मुद्रा के बारे में। लिंग मुद्रा एक ऐसा प्रभावी मुद्रा है जो आपके शरीर में अग्नि तत्व को बढ़ावा देता है। अग्नि तत्व क्यों कहते हैं कि हमारा शरीर 5 तत्वों से बना है और 5 तत्वों को हम बैलेंस में रखेंगे तो हमारे शरीर में बीमारी ही आएगा नहीं। लेकिन 5 तत्वों में किसी भी तत्व घटता है या किसी तत्व बढ़ता है, बैलेंस में नहीं रहता है, तो हमारे शरीर में बीमारी पैदा होता है। तो हम हस्त मुद्रा के माध्यम से हमारे शरीर के तत्वों को संतुलन कर सकते हैं, संतुलित कर सकते हैं। जैसे कि हमारे 5 उंगली 5 तत्वों को दर्शाती है, जिससे हमारा पूरा शरीर बना है। अंगूठा है ये अग्नि तत्व, ये वायु तत्व, मध्यमा ये उंगली है आकाश तत्व, अनामिका है पृथ्वी तत्व और अंगूठी ये छोटी उंगली है जल तत्व। यानी हम अग्नि तत्वों को बढ़ाएंगे तो हमारे शरीर में जो विंटर चिल कहते हैं, सर्दी या फेफड़े में ब्लॉकेज होना, ज़्यादा बलगम तैयार होना, सर्दी, खांसी, जुखाम, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, साइनोसाइटिस, ये सारे बीमारियां नाक से संबंधित, फेफड़ों से संबंधित जितने भी बीमारी है वो चला जाएगा। साथ में आपका चर्बी भी पिघल जाएगा। जो मोटापा का शिकार है, मोटापा जिनमें होता है, वो मोटापा के लिए ये बहुत ही प्रभावी है। लेकिन लिंग मुद्रा आप करेंगे कैसे? लिंग मुद्रा करने के लिए दोनों हाथों को एक साथ लाइए और जोड़ दीजिए। बाएं हाथ को दाहिना हाथ में ऐसे जकड़ लीजिए, लेकिन दाहिना हाथ का जो थंब है, जो आपका अंगूठा है, उसको बाएं हाथ का तर्जनी और अंगूठा से घेर लीजिए और इसको सीधा कर लीजिए। ये हो गया लिंग मुद्रा। लेकिन आप याद रहे, आप ऐसा मत करें कि ये अंगूठा स्वतंत्र रहे और ऐसा रहे, ऐसा नहीं चलेगा। आप इसको घेर लेंगे और ऐसा रहेगा। ये हो गया लिंग मुद्रा। इस मुद्रा में, इस पोजीशन में दाहिना अंगूठा को ऊपर रखते हुए इस पोजीशन में कुछ देर बैठने के बाद आप फिर इस पोजीशन में आ जाइए। बाएं हाथ का अंगूठा सीधा रहेगा, दाहिना हाथ का तर्जनी और अंगूठा, ये दोनों बाएं हाथ का अंगूठा को घेर लेंगे। ये हो गया बाएं हाथ का। तो दोनों को आप चेस्ट के पास ऐसा लाए कर लिए। फिर इसको नाभि के नीचे, चित मणिपुर चक्र के नीचे रख के आप सुखासन, पद्मासन या वज्रासन में, तीनों आसन में से कोई भी आसन में बैठ जाएं, या तो आप चाहे तो कुर्सी पर बैठ के भी इस मुद्रा को कर सकते हैं, चलते फिरते भी इस मुद्रा को कर सकते हैं। लेकिन खाना खाने के बाद कोई भी मुद्रा, कोई भी आसन ना करें तो अच्छा है। खाना खाने के बाद आप वज्रासन में बैठ के सूर्य मुद्रा कर सकते हैं। और ये लिंग मुद्रा अगर सूर्य मुद्रा के साथ करते हैं तो आपका सर्दी, जुखाम, अस्थमा, साइनोसाइटिस, ब्रोंकाइटिस, फेफड़ों में बलगम का कम ज़्यादा होना, ये सब का इलाज हो जाएगा। साथ में चर्बी घटेगा। जो मोटापा का शिकार हैं उनको ये बहुत फायदेमंद है। तो आप वज्रासन में, सुखासन में, सिद्धासन में, पद्मासन में, कोई भी आसन में बैठ के इस मुद्रा को कर सकते हैं, या तो कुर्सी में बैठ के रीढ़ की हड्डी सीधा रख के आप इस मुद्रा को ये से कर सकते हैं। और फिर बाएं हाथ का अंगूठा और दाएं हाथ का ये दोनों, ये है हो गया लिंग मुद्रा। लेकिन कौन नहीं करेगा इसको? वो लोग नहीं करेंगे क्योंकि ये हीट पैदा करता है। जिनको बुखार है, जिनको एसिडिटी है, जिनको अपच है, हीट के वजह से जो सब बीमारी हैं और जो दुबले पतले हैं, वो लोग इस मुद्रा को ना करें तो अच्छा है। क्योंकि ये अत्यधिक गर्मी पैदा करती है, तो बेचैनी सी पैदा होगी और घबराहट होगी। इस मुद्रा को केवल वो लोग करेंगे जो सर्दी, जुखाम या ठंड की वजह से, जिनके शरीर में अग्नि तत्व की कमी है, गर्मी ज़्यादा पैदा नहीं हो रहा है, तो ठंडा, सर्दी, जुखाम, नाक बहता रहता है, फेफड़ों में बलगम रहता है, तो इसमें ये अत्यधिक कारगर है। तो चलिए, इस वीडियो में इतना ही। और डिस्क्रिप्शन में पूरा दिया गया है, इसमें कैसे करेंगे, क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे, डिस्क्रिप्शन में भी देख लीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। नमस्कार।